तो दोस्तों आज बनाएंगे चॉकलेट सैंडविच। तो मैंने पहले 2 ब्रेड लिया, सैंडविच ब्रेड, और उसके ऊपर मैंने चॉकलेट स्प्रेड कर लिया। आप लोग देख सकते हैं अच्छी तरह से चॉकलेट स्प्रेड कर दिया। इसके बाद जाएगा चॉकलेट्स, जी हाँ एकदम चॉकलेट्स जाएगा, थोड़ा सा डार्क चॉकलेट है ये। और ये गया चीज़, क्योंकि चॉकलेट के साथ जो चीज़ का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही बढ़िया है। इसके बाद मैं इसको रख दूँगा ग्रिल होने के लिए। आप लोग देख सकते हैं अभी ग्रिल होगा। ग्रिल होने के बाद आप लोग देखिए जो मेल्ट हुआ है, चॉकलेट मेल्ट हुआ है, चीज़ मेल्ट हुआ है, ओहो। और इसके ऊपर से चॉकलेट सॉस जाएगा और पूरा चॉकलेट। अगर आप लोगों को चॉकलेट पसंद है तो ज़रूर से ज़रूर इसे ट्राई करना। टी बार में अवेलेबल है, ओनली 70 रुपीज़। जी हाँ एकदम 70 रुपये में आप लोगों को मिल जाएगा।